कहाँ तुम? अरे साहब बहुत जल्दी में हमें लड़का बहुत तबीयत खराब, खांसी बहुत दिक्कत है। खांसी आवत है? हाँ साहब। मैं तुम हिया बैठे हो यार, बड़ी खांसी खांसी हो गए। हाँ भैया। अरे कहाँ गए यार? अरे तुम्हें कौन खांसी है? कहाँ चला गवा यार ये? हमें कौन खांसी आ यार की यार? हमें परेशानी के घर हमें अबे वो हुआ है यार। बताओ तुम्हें कौन खांसी आ गवा यार? अरे यार ये ऊपर का अगर है उतारो यार, खांसी आ गई गलगत चढ़ा है। कमाने का है चलो कहाँ गवा यार? अरे यार ये कौन है? यार से उड़ा दूंगा एक बार हाथ में आ जाए। कौन खांसी आया बताए? अरे खांसी ना है भैया, ये बड़ी बड़ी आफत है।